हेलो फ्रेंड्स, ये एक ऑल्टिस गाड़ी है, टोयोटा का ऑल्टिस गाड़ी है। तो इस गाड़ी में आपका चेक इंजन लाइट जल रहा है। तो देखते गाड़ी को स्टार्ट करते पहले। देखिए इधर में देख सकते हैं चेक इंजन लाइट जल रहा है और साथ में आपका टीआरसी लाइट भी जल रहा है। और इसका डीटीसी आया है P0301 सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्टेड। इसका डेटा लिस्ट में देखते हैं कि मिसफायर कितना काउंटिंग हो रहा है कौन सा सिलेंडर में। तो डेटा लिस्ट देख के हम लोगों को थोड़ा सा अंदाज़ा मिल सकता है कि इसमें वाकई में सिलेंडर में कोई मिसफायर है कि नहीं। देखिए चारों सिलेंडर मैंने सिलेक्ट कर दिया है और इधर में एक नंबर जो सिलेंडर दिखा रहा है, एक नंबर सिलेंडर में आपका देखिए मिसफायर काउंटिंग हो रहा है। जो होना चाहिए आपका 0 होना चाहिए। देखिए तीनों सिलेंडर 0 है और एक ही सिलेंडर में आपका मिसफायर काउंटिंग हो रहा है, ठीक है ना। तो अभी इसको डायग्नोसिस करके देखते हैं इस सिलेंडर में कौन सा चीज़ प्रॉब्लम है। सिलेंडर है हम लोगों का डीटीसी आ रहा है एक नंबर सिलेंडर में। तो एक सिंपल एक प्रोसेस करके देखते हैं कि इसका जो एक नंबर का जो सिलेंडर का जो इग्नाइटर पहले है वो इग्नाइटर को 3 नंबर में लगा रहा है और 3 नंबर में कोई मिसफायर नहीं है। तो मतलब इसका इग्नाइटर ओके है। इग्नाइटर अगर सस्पेक्ट करते हैं तो ये वाला इग्नाइटर ओके है और ये वाला इग्नाइटर आपका ख़राब है। तो एक ख़राब इग्नाइटर को 3 नंबर सिलेंडर में लगाएंगे और 3 नंबर सिलेंडर का इग्नाइटर जो है वो 1 नंबर में लगाते। तो उसमें डेटा देख के हम लोग को पता चलेगा कि अगर ये वाला इग्नाइटर ख़राब रहता है 1 नंबर का तो 3 नंबर में दे रहे मतलब जो डेटा लिस्ट होगा वो डेटा लिस्ट अगर 3 नंबर ख़राब रहेगा तो डेटा लिस्ट में आपका फ़र्क दिख पाएंगे। क्योंकि पहले 3 नंबर का जो डेटा लिस्ट था वो ओके था, 0 मिसफायरिंग काउंटिंग हो रहा था। तो अगर इसमें इग्नाइटर ख़राब रहेगा तो इसमें जो मिसफायरिंग होगा वो 3 नंबर में आ जाएगा और 1 नंबर सिलेंडर ओके हो जाएगा। तो ये वाला एक सिंपल प्रोसेस करके देखते हैं। ये जो 1 नंबर का सिलेंडर है ये 3 नंबर का है, ये आपका ओके है। और ये जो है ये आपका 1 नंबर का जो ख़राब है वो 3 नंबर में लगा रहा है और 3 नंबर का जो सिलेंडर का जो इग्नाइटर ओके सिलेंडर है इग्नाइटर है वो 1 नंबर में कंप्लीट कर दिया। तो 1 नंबर और 3 नंबर को चेंज करके अभी गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। देखिए चेक इंजन अभी भी चल रहा है और डीटीसी जो तो है ही। और अभी मैंने डीटीसी डेटा लिस्ट खोल दिया है। अभी देख सकते हैं जो पहले 1 नंबर में मिसफायर दिखा रहा था अभी वो आपका 3 नंबर सिलेंडर में मिसफायर दिखा रहा है। इसको मैं कर दे रहा हूँ। देखिए ये सिर्फ मैंने 1 नंबर और 3 नंबर सिलेक्ट करके रखा है। पहले 1 नंबर में दिखा रहा था तो 1 नंबर का जो इग्नाइटर है उसको हम लोगों ने वो 3 नंबर में लगाया था। तो इसलिए वो 3 नंबर का सिलेंडर में अभी मिसफायर दिखा रहा है और 3 नंबर का जो सिलेंडर था वो 1 नंबर में लगाया था तो वो अभी 0 दिखा रहा है। मतलब आपका जो इग्नाइटर था 1 नंबर का वो आपका ख़राब है, इसलिए वो डीटीसी आ रहा था और चेक इंजन भी चल रहा था। तो ये इग्नाइटर को चेंज करेंगे और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा फिर।